Hi everyone, welcome back for volume 4 TeleProm lectures. So today we want to learn about multiple godown and stock locations, and where we store our goods and at what different locations we are going to keep. So we're going to see that one. So today's topic name is multiple godown and stock location. So let's start 127. Okay, so what is the next topic? That is यहाँ पे नीचे आते हैं. इन एन ऑर्गेनाइजेशन विथ मोर देन वन गोडाउन लोकेशन गुड्स आर स्टोर एट ए डिफरेंट लोकेशन. स्टॉक आइटम मे बी ट्रांसफर फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर. सो हम लोग क्या देखने वाले, द गुड्स आर स्टोर इन अ डिफरेंट लोकेशन एंड हाउ दिस गुड्स आर ट्रांसफर फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर. ओके, गुडविन स्टेशनरी हैज इट्स मेन गोडाउन बिहाइंड इट्स शॉप इन माटुंगा. यानी शॉप जिधर माटुंगा है उसके पीछे उनका एक गोडाउन है. It has also two godowns located at Dadar, one at Kabutar Khana and other is Shivaji Park. And in Dadar location में ही एक Kabutar Khana और एक Shivaji Park, ऐसे उनके दो godown हैं. The goods are transferred from one location to another depending on the requirements and dispatched from there. The godown where stock is maintained. यानी goods का तो है जैसे requirement है एक godown में से दूसरे godown में transfer होता है. And according to that, in which godowns what are the stock items are kept, that we can see. So let's see how we can do that one. So Goodwin Stationery is one of the company that we have to create. So let's start. I open Tally, that is educational versions. I go for the create company. Okay, Goodwin Stationery. Okay, so GOT Goodwin. Okay, stationery. कंट्रोल एक्सेल. ओके, गो फॉर द फीचर्स. मो फीचर्स नो करके आपको क्या करना है, बाकी फीचर्स को नो करना है. सो यहाँ पे देखो कंट्रोल एक्सेप्ट करना. बंद हो गया, सॉरी. सो लेट्स ओपन री ओपन द टैली. सो चेंज द फीचर ऑफ दिस कंपनी, दैट इज function F11. okay, go for the show more features, no. okay, then यहाँ पे इसको आपको no करना. so control A, accept. then what we are going to do, sorry, should minimize this one. okay, now we have to create a ledgers, that is purchase account, sales account, KJ paper limited, sundry creditor and Mahavir stationery sundry debtors. okay, so let's go for creating ledgers. Ledgers create. Okay, so first of all we create purchase account. Under purchase account, control Excel. Sales account, under sales account, control Excel. Then KJ paper limited, KJ paper limited, under sundry creditors. okay, maintain balance, bill by bill, yes. then Mahavir stationery, अभी sundry creditor का opening balance है 22,50,000 rupees. so page up, I will go for, so make it escape. I'll go for the alter ledger, KJ paper limited, opening balance of 22,50,000. okay, that is the balance. okay, so credit balance, control accept. okay, now escape. now create again ledger, create, that is last ledger, Mahavir stationery sundry debtors. Mahavir stationery and he is the sundry debtor. so control A, accept. so यहाँ पे देखो gateway of tally select go down, so create go down main location. so यहाँ पे escape देना आपको. क्रिएट में जाएंगे तो यहाँ पे देखो गोडाउन बोल के आ रहा है. सो क्रिएट न्यू देना है. सो मेन लोकेशंस टैली मेंटेन टू द मेन लोकेशंस. ओके, क्रिएट एग्जिस्ट गोडाउन, क्रिएट न्यू. ओके, सो यहाँ पे देखो शॉप माटुंगा इज योर प्रॉपर. तो यहाँ पे शॉप माटुंगा, ओके, इज योर प्राइमरी लोकेशंस. एंड अगेन डी ए डी आर दादर, दैट इज ऑल्सो प्राइमरी. नाउ यहाँ पे देखो दादर में दो अपने गोडाउन से, कौन से कौन से, कबूतर खाना एंड शिवाजी पार्क. सो यहाँ पे देखो कबूतर खाना अंडर दादर
ओके एंड दूसरा है शिवाजी पार्क अंडर दादर. सो कंट्रोल है, एक्सेप्ट कर देना. देन यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, यूनिट ऑफ मेजर्स क्रिएट करना है, एक बॉक्स है एक रिम है. सो एस्केप देता हूँ, गो फॉर द यूनिट ऑफ मेजर्स. सो बी फॉर बॉक्स, सो बी ओ एक्स बॉक्स, कंट्रोल एक्स एम, आर फॉर रिम, आर आई एम रिम, कंट्रोल एम एक्स एम. सो यहाँ पे देखो टू क्रिएट अ स्टॉक कैटेगरी गो डाउन गेट ऑफ टैली सिलेक्ट क्रिएट स्टॉक आइटम. Stock of paper is maintained using unit of bags, ribbon, box, and fans. Okay, now create a stock category. क्या करना है for the stock item? The stock paper is maintained using unit box, rim. One box has a 5 rims. Okay, so F12 configure and use alternate unit ES and control accept the configurations and create a stock item called as a 75 GSM A4 size paper. Enter opening stock as a 3000 boxes present in godown as per the एज श्योर. ओके सो यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, एक्चुअली गोडाउन सबको देना है और 75 GSM A4 साइज का हम लोग स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं. सो यहाँ पे स्टॉक आइटम क्रिएट करता हूँ 75 GSM A4 साइज. नाउ यहाँ पे हम लोग को क्या देना है, अल्टरनेट यूनिट देना है. तो हम लोग क्या करेंगे, फंक्शंस F12 प्रेस करेंगे और यूज अल्टरनेट यूनिट फॉर द स्टॉक आइटम को यस करेंगे. ओके देन कंट्रोल ए एक्सेल. सो यहाँ पे ओके सो यहाँ पे मैं अल्टर में जाता हूँ, स्टॉक आइटम में जाता हूँ. ओके क्रिएट करते 75 GSM A4 साइज पेपर. ओके ग्रुप नहीं है सो यहाँ पे बॉक्स लेते हैं. अल्टरनेट यस, अल्टरनेट क्या देना है आपको, देखो रिम देना है. सो यहाँ पे रिम देता हूँ और यहाँ पे 5 rim इज इक्वल टू 1 box. सो यहाँ पे 5 rim इज इक्वल टू 1 box. ओके सो वी हैव क्रिएटेड. देन आपको क्या देना है, यहाँ पे ओपनिंग क्वांटिटी देना है. सो हाउ मच क्वांटिटी दैट इज ओपनिंग, 3000 boxes. कितने हैं, 3000 boxes. सो यहाँ पे 3000 boxes में जो है, यहाँ पे जो हम लोग 3000 बॉक्स रखेंगे तो कौन से गोडाउन में कितने कितने बॉक्सेस है, दैट वी हैव टू मेंटेन. सो यहाँ पे 3000 जैसे एंटर करेंगे तो इट विल आस्क फॉर द गोडाउन. सो कौन से गोडाउन से शॉप माटूंगा. सो पहला लेता हूँ शॉप माटूंगा, कितने माटूंगा में कितने फाइन कितने माटूंगा में रखे, दैट इज 2000 बॉक्सेस. सो यहाँ पे 2000 डालता हूँ, दैट इज ऑटोमेटिक 10 rims आ गया और 750 इज द पर बॉक्स प्राइस. ओके देन एंटर. देन दूसरा कौन सा है, कबूतर खाना. साइको फॉर कबूतर खाना, कबूतर खाना में कितना रखे, 500. साइक टिकट इज अ 500, इट इज ऑल्सो 750 rupees कॉस्ट. एंड लास्ट इज आपका क्या है, शिवाजी पार्क. सो आई गो फॉर द शिवाजी पार्क, 500, 750 इज द कॉस्ट एंड वी आर गोइंग टू एक्सेप्ट द स्टॉक आइटम. हम लोग क्या करेंगे, स्टॉक आइटम को एक्सेप्ट करते हैं. सो नाउ एक्सेप्ट द लोकेशन डिटेल, एक्सेप्ट द स्टॉक आइटम, क्रिएट लोकेशन एज सीन दिस. ओके नाउ हम लोग अभी दूसरा स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे, दैट इज 100 GSM A4 साइज पेपर. कितना, 100 GSM A4 साइज पेपर. और उसका कुछ भी स्टॉक आइटम अभी रख रहे हैं कि हम लोग नहीं रख रहे. सो लेट्स क्रिएट अनदर स्टॉक आइटम, दैट इज 100 GSM A4 साइज पेपर. ओके सेकेंड बॉक्स और यहाँ पे देखो सेम रिलेशनशिप पे रिम, 5 rim इज इक्वल टू 1 box. सो यहाँ पे 5 rim इज इक्वल टू 1 box, यू हैव टू एक्सेप्ट द स्टॉक आइटम. ओके सो वी हैव क्रिएटेड 2 stock items, वन इज 75 GSM, वन इज 100 GSM पेपर. नाउ परचेस गुड वर्थ ₹52,50,000 फ्रॉम KJ पेपर लिमिटेड. KJ पेपर लिमिटेड से क्या कर रहे हैं, परचेस कर रहे हैं. सो आई विल गो फॉर द फर्स्ट ऑफ ऑल वाउचर, गो फॉर द परचेस, दैट इज F9. ओके सो सप्लायर इन परचेस इनवॉइस नंबर क्या है, SAKJ00005. सो SA/KJ/00005. डेट है 1 April, किससे, KJ पेपर लिमिटेड से हम लोग परचेस कर रहे हैं. कंट्रोल एक्सेप्ट, कंट्रोल एक्सेप्ट, परचेस अकाउंट. फर्स्ट ऑफ ऑल क्या परचेस कर रहे हैं हम लोग, दैट इज 100 GSM A4 साइज पेपर. कितना ले रहे हैं, 3000 boxes. सो 100 GSM A4 साइज पेपर कौन से गोडाउन में रख रहे हैं हम लोग,
वी आर कीपिंग दैट इन अ शॉप माटुंगा. कौन से गोडाउन में रख रहे हैं? दैट इज शॉप माटुंगा. कितने क्वांटिटी एक्चुअली? दैट इज 3000 ओके बॉक्सेस और 1250 रुपीज पर बॉक्स ओके. और यहाँ पे देना आपको एंड ऑफ लिस्ट लेना है. एंड ऑफ लिस्ट 100 जीएसएम पेपर इतना ही परचेस कर रहे हैं. देन व्हाट वी आर परचेसिंग? दैट इज योर परचेसिंग 75 जीएसएम ए फोर साइज पेपर. देन 75 जीएसएम ए फोर साइज पेपर वे वी आर कीपिंग. सो यहाँ पे देखो शॉप माटुंगा में 500 एंड कबूतर खाना में 1500. सो यहाँ पे देखो शॉप माटुंगा लेता हूँ मैं. कितने रख रहे हम लोग? 500 और कितने में परचेस कर रहे? 750 रुपीज. और यहाँ पे कबूतर खाना में कितना रख रहे हम लोग? कबूतर खाना में वी कीप्ट इट एज 1500 एंड 750 रुपीज ईच. सो यहाँ पे देखो टोटल स्टॉक आइटम आ जाएगा आपका 2000 क्वांटिटी आप परचेस कर रहे 750 रुपीज और यहाँ पे टोटल इसका कॉस्ट आ जाएगा. ओके सो यहाँ पे देखो आपने 15 लाख का परचेस किए. सो के जे पेपर लिमिटेड से लाइक 52,50,000 का परचेस हो गया. आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे न्यू रेफरेंस. तो यहाँ पे जो आपने परचेस इनवॉइस नंबर डाला रहेगा दैट रेफरेंस विल बी रिफ्लेक्टेड हियर. और यहाँ पे आप लोग 52,50,000 का परचेस किया. वी हैव टू एक्सेप्ट. सो दिस इज हाउ वी परचेस. नाउ ट्रांसफर. अभी हम लोग क्या कर रहे हैं? ट्रांसफर 100 बॉक्सेस ऑफ 100 जीएसएम ए फोर साइज पेपर 300 बॉक्सेस ऑफ 75 ए फोर साइज पेपर फ्रॉम माटुंगा टू शिवाजी पार्क. तो हम लोग क्या कर रहे हैं? फ्रॉम माटुंगा लोकेशन वी आर ट्रांसफरिंग 100 बॉक्सेस ऑफ 100 जीएसएम पेपर 300 बॉक्सेस 75 जीएसएम टू शिवाजी पार्क. सो यहाँ पे देखो आपको जब भी स्टॉक ट्रांसफर करना है तो आपको एंट्री आता है स्टॉक जर्नल. क्या एंट्री मानना है आपको? स्टॉक जर्नल वॉचेस का. सो ऑल टाइप 7 करेंगे तो भी स्टॉक जर्नल आ जाएगा. सो वी कैन पास द स्टॉक जर्नल. सो यहाँ पे जर्नल वॉचेस में जाएंगे. यहाँ पे देखो स्टॉक जनरल अल्ट एफ 7 स्टॉक जनरल. तो यहाँ पे स्टॉक जनरल का एंट्री आ जाएगा. नाउ सो यहाँ पे दो चीज़ आता है, एक कंजम्पशन आता है और प्रोडक्शन. या हम लोग द सोर्स एंड डेस्टिनेशन. सोर्स यानी कहाँ से हम लोग पिक कर रहे हैं गुड्स को और डेस्टिनेशन यानी आप कहाँ पे रिलीव कर रहे हैं गुड्स को. सो वी आर पिकिंग फ्रॉम शॉप माटुंगा बोथ. सो यहाँ पे स्पेस बार देता हूँ तो 100 जीएसएम ए फोर साइज पेपर यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ मैं. ओके कौन सा गोडाउन है एक्चुअली? कौन से गोडाउन से? शॉप माटुंगा. कितना क्वांटिटी हम लोग ट्रांसफर करें? दैट इज 100 बॉक्सेस. सो वी कैन कीप एज 100 बॉक्सेस 12550. देन 75 जीएसएम कितना कर रहे हैं शॉप माटुंगा से? 300. तो 75 शॉप माटुंगा से कितना क्वांटिटी ट्रांसफर कर रहे हैं? 300 750 रुपीज ईच. नाउ आप एंटर मारने के बाद ये डेस्टिनेशन में चला जाएगा. सो हम लोग शॉप माटुंगा से कौन से लोकेशन पे ट्रांसफर कर रहे हैं? दैट इज शिवाजी पार्क. अभी यहाँ पे यू कैन स्पिक द डिफरेंट लोकेशन. यानी ये वाला पेपर अलग लोकेशन, ये वाला पेपर अलग लोकेशन जाता रहेगा. सो दैट ऑल्सो यू कैन पिक. सो हम लोग क्या कर रहे हैं? पहले यहाँ पे 100 जीएसएम ए फोर साइज पेपर कितना कौन से गोडाउन में रख रहे हैं हम लोग? दैट इज शिवाजी पार्क. ओके सो यहाँ पे कितने गोडाउन गुड्स ट्रांसफर किया? 100 बॉक्सेस. देन 75 जीएसएम ए फोर साइज पेपर टू द शिवाजी पार्क और कितना? 300 बॉक्सेस 750 ईच. सो वी आर ट्रांसफरिंग एंड लेट्स एक्सेप्ट दिस एंट्री. सो एक्सेप्टिंग द वाउचर. सो दिस इज हाउ वी कैन ट्रांसफर द स्टॉक जनरल वाउचर एंट्री. नाउ सेकेंड, इधर तक किसी को कुछ डाउट है? एनीवन? नो सर. ओके नाउ यहाँ पे देखो यहाँ पे मुझे क्या करना है? तो ये शॉप माटुंगा से ट्रांसफर हो रहा है. अगर वी आर ट्रांसफरिंग फ्रॉम सिंगल लोकेशन तो यहाँ पे 10 गुड्स रहेंगे तो आई वॉन्ट टू एंटर एवरी टाइम शॉप माटुंगा एंड एवरीथिंग. ओके सेम डिटेल्स मुझे ट्रांसफर करना. सो इंस्टेड ऑफ दैट मैं क्या कर रहा हूँ? आई कैन ट्रांसफर फ्रॉम शिवाजी पार्क टू. सो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? इंटर गोडाउन ट्रांसफर बोल के वी कैन यूज दैट वन. एंड स्टॉक जनरल को हम लोग क्या यूज करेंगे? वी आर यूजिंग एज ए इंटर गोडाउन ट्रांसफर. सो मेक द एंट्री ऑफ 2nd अप्रैल. सो ऊपर का एंट्री 1st अप्रैल का था. नाउ मेक दिस एंट्री फॉर द 2nd अप्रैल. सो गो फॉर दिस वन. सो आई चेंज द डेट एफ टू 2nd अप्रैल. ओके चेंज द मोड. यहाँ पे मोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो इंटर गोडाउन ट्रांसफर. तो यहाँ पे एंटर करना है. नाउ यहाँ पे देखो डेस्टिनेशन गोडाउन. क्या है डेस्टिनेशन गोडाउन? यानी कौन से गोडाउन में ट्रांसफर कर रहे हम लोग? शिवाजी पार्क.
सो यहाँ पे मैं शिवाजी पार्क ले सकता हूँ। देखो शिवाजी, पहला कौन सा गुड्स ट्रांसफर करना है, 100 GSM, 75 GSM 10, 100 GSM 30 माटुंगा में। सो यहाँ पे देखो 75 GSM का 10 कौन से गोडाउन में जा रहा है, शॉप माटुंगा, 10 क्वांटिटी। देन 100 GSM शॉप माटुंगा और कितने, 30। सो वी कैन ट्रांसफर, ये क्या हो जाएगा आपका, इन वन शॉट आपका एंट्री क्लियर हो जाएगा। यानी यहाँ पे देखो हम लोग को यहाँ पे शिवाजी पार्क बार बार लेना पड़ रहा था, यानी यहाँ पे शिवाजी पार्क बार बार ले रहे हम लोग, वही एंट्री ना सिंगल शॉट में आपने एक ही बार डेस्टिनेशन दे दिया और ये हम लोग इजीली पास ऑन कर सकते हैं। सो दिस इज हाउ वी कैन मेक द शॉर्ट्स यूज ऑफ इंटर गोडाउन ट्रांसफर। सो एक गोडाउन में से दूसरे गोडाउन में हम लोगों ने इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं, और हम लोग को सेम स्टॉक आइटम 10 बार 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 सिलेक्ट करो तो वी कैन नॉट, वी डोंट हैव टू यूज नंबर ऑफ टाइम्स। सो वाउचर टाइप क्लासेस एंड ऑर्गेनाइज कैन बी क्रिएटेड, वी विल लर्न अबाउट दिस। नाउ सोल्ड 10 बॉक्सेस ऑफ 75 GSM A4 साइज पेपर एट द रेट 900 पर बॉक्स, 30 बॉक्सेस 100 A4 साइज पेपर, 1500 पर बॉक्स टू महावीर स्टेशनरी ऑन क्रेडिट। सो नाउ यहाँ पे क्या हो गया, एक्चुअली हम लोग क्या कर रहे हैं, गुड्स वेयर डिस्पैच फ्रॉम शिवाजी पार्क गोडाउन, यानी कौन से गोडाउन में से गुड्स दे रहे हैं हम लोग, शिवाजी पार्क गोडाउन में से गुड्स महावीर स्टेशनरी को सेल कर रहा है। सो लेट्स पास दैट एंट्री। सो मैं क्या करता हूँ, सेल्स के लिए क्या करना आपको, और इसको एक्सेप्ट करो वाउचर। ओके सो वाउचर्स में एक्सेप्ट करते हैं, पहले वाला एंट्री एक्सेप्ट हो गया क्या, देखते हैं। मैंने एस्केप दबाया था, स्टॉक जनरल, सो इट इज नॉट एक्सेप्ट, ओनली वन एंट्री पास। ओके 2 अप्रैल का एंट्री एक्सेप्ट नहीं हुआ, वी हैव टू पास दैट वन, अदरवाइज वी विल नो कांट सी रिपोर्ट। ओके सो यहाँ पे देखो 175 GSM पेपर। ओके वन से यहाँ पे शॉप मारूंगा, कितना क्वांटिटी है, 10। यहाँ पे चेंज मोड करना, इंटर गोडाउन ट्रांसफर, डेस्टिनेशन गोडाउन कौन सा है आपका, दैट इज शिवाजी पार्क। यहाँ पे शिवाजी पार्क ले लिया मैंने, शॉप मारूंगा 10, देन 100 GSM पेपर ट्रांसफर टू शॉप मारूंगा और कितना क्वांटिटी ट्रांसफर कर रहे हैं, 30। और यहाँ पे इसको क्या करना आपका, एक्सेप्ट करना। ओके नाउ वी आर गोइंग टू सेल, सो एफेट फॉर द सेल। सो सेल्स की एंट्री मारते समय हम लोग महावीर स्टेशनरी को सेल कर रहे हैं। ओके सेल्स अकाउंट, नेम ऑफ द आइटम, सो हम लोग क्या क्या सेल कर रहे हैं देखो। सो वी आर सेलिंग 75 GSM पेपर फ्रॉम शिवाजी पार्क, 100 बॉक्सेस। सो 75 GSM फ्रॉम शिवाजी पार्क, 100 बॉक्सेस एंड 10 बॉक्सेस एट 900 रुपीज़। सो यहाँ पे मैं 10 बॉक्सेस लेता हूँ, 900 रेट, दैट इज 9000 का हम लोगों ने शिवाजी पार्क सेल। ओके नाउ यहाँ पे 100 GSM का पेपर कितना सेल कर रहे हैं, 30, और कौन से गोडाउन में, सेम शिवाजी पार्क। सो अगेन आई विल सिलेक्ट 100, शिवाजी पार्क 30, और व्हाट इज द रेट ऑफ 30, दैट इज 1500 को हम लोग सेल कर रहे हैं। एंटर एंटर एंटर। ओके सो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, महावीर स्टेशनरी को हम लोगों ने सेल किया ऑफ रुपीज, न्यू रेफरेंस देते हैं 54,000 का सेल किया, यू हैव टू एक्सेप्ट द एंट्री। सो दिस इज आवर सेल्स विल बी देयर। नाउ हम लोग को क्या करना है, गोडाउन वाइज स्टॉक समरी देखना है, कौन से गोडाउन में कितने गुड्स रह गए, कितने कितने रह गए, उसका ट्रांसफर कैसा हो गया। सो वी कैन सी दैट, सो इन्वेंट्री बुक्स में गोडाउन में जाएंगे हम लोग। सो एस्केप देता हूँ मैं, आई विल गो डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स। ओके डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स, इन्वेंट्री बुक, और यहाँ पे हम लोग गोडाउन में जाएंगे। सो गोडाउन में जाते हैं तो वी सिलेक्ट प्राइमरी, प्राइमरी यानी सब गोडाउन हैं। सो यहाँ पे मेरा प्राइमरी गोडाउन कौन सा था, दादर एंड शॉप माटुंगा। सो ये दो प्राइमरी था, दादर के अंदर कबूतर खाना और शिवाजी पार्क ऐसे थे। सो यहाँ पे देखो एक्सपांड ऑल लेवल इन डिटेल्स फॉर्मेट, सो यहाँ पे F5 में जाना और एक्सपांड ऑल लेवल इन डिटेल्स फॉर्मेट, तो यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है कबूतर खाना, शिवाजी पार्क, शॉप। ओके सो यहाँ पे ऑल F1 डिटेल्स कर सकते हैं आप, F12 करना,
सो यहाँ पे आप डिटेल्स में देख सकते हैं। सो यहाँ पे देखो हम लोग को क्या करेगा, आफ्टर कॉन्फ़िगरेशंस यहाँ पे एक्सपांड ऑल, हाँ यहाँ पे देखो एक्सपांड ऑल लेवल्स इन डिटेल फॉर्मेट्स देना, कंट्रोल है एक्सेल। सो कबूतर खाना में कौन से स्टॉक है 75 और वो स्टॉक आइटम कितना है 2000 क्वांटिटी है। शिवाजी पार्क में जाएंगे तो 100 जीएसएम 100 बॉक्सेस है, 75 जीएसएम 800 बॉक्सेस है। सो वी कैन सी हाउ मच स्टॉक इज लोकेटेड इन विच लोकेशंस। ना मुझे क्या करना है एक्चुअली, शॉप माटुंगा करना है। हम लोग क्या कर सकते हैं, खाली माटुंगा शॉप का रिपोर्ट देखना है, तो हम लोग क्या करते हैं शॉप माटुंगा ले सकते हैं। सो ओनली माटुंगा शॉप में कितना कितना गुड्स है दैट वी कैन सी इन डिटेल्स। नाउ यहाँ पे देखो एक नया कॉलम क्रिएट करना है और शिवाजी पार्क का देखना है। सो वी कैन क्रिएट अ न्यू कॉलम, सो यहाँ पे न्यू कॉलम एंड क्रिएट अ शॉप शिवाजी पार्क डिफॉल्ट एक्सेल। सो यहाँ पे देखो ये माटुंगा में कितने गुड्स है एंड 100 जीएसएम पेपर माटुंगा में कितने हैं 2870 2190 एंड शिवाजी पार्क में 100 एंड 800। सो एट अ टाइम हम लोग मल्टीपल गोडाउन कंपेयर कर सकते हैं कि वेयर आर द स्टॉक्स लोकेटेड एट डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन। सो हम लोग मल्टीपल गोडाउन्स लेके भी हम लोग टोटल बॉक्सेस कितने अवेलेबल है कितने। नाउ ये इंपॉर्टेंट है, अनदर इज मोमेंट एनालिसिस। मोमेंट एनालिसिस से ने क्या कर सकते हैं, मुझे पर्टिकुलर गोडाउन में या पर्टिकुलर गुड्स कितने इनवर्ड्स हुए कितने आउटवर्ड हो गए, तो हम लोग उसका क्या कर सकते हैं मोमेंट एनालिसिस कर सकते हैं। सो मोमेंट एनालिसिस के लिए क्या करना है एक्चुअली, आपको फिर से स्टेटमेंट्स ऑफ डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में स्टेटमेंट्स ऑफ इन्वेंट्री में जाना है। ओके यहाँ पे मोमेंट एनालिसिस आएगा। मोमेंट एनालिसिस आपको किस तरीके से करना है, सो हम लोग को स्टॉक ग्रुप एनालिसिस करना है। तो यहाँ पे स्टॉक ग्रुप एनालिसिस करता हूँ, प्राइमरी लिया मैंने। सो यहाँ पे देखो 100 जीएसएम टोटल मेरे पास क्वांटिटी आया 3130 और टोटल आउटवर्ड कितना हो गया 160 आउटवर्ड्स हो गया। सो वी कैन सी द मोमेंट एनालिसिस ऑफ द स्टॉक आइटम एनालिसिस। ओके नाउ इंडिविजुअल स्टॉक आइटम का एनालिसिस करना है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं मोमेंट एनालिसिस करने के बाद हम लोग क्या करते हैं स्टॉक आइटम एनालिसिस 100 जीएसएम में फोर। तो यहाँ पे दिखेगा मोमेंट्स इनवर्ड यानी यहाँ पे सप्लायर के जे इससे हम लोगों ने परचेस किया था, ट्रांसफर इनवर्ड यानी हमारे पास गोडाउन ट्रांसफर 130 हो गया, आउटवर्ड मैंने बायर्स यानी सेल किया महावीर को और मैंने आउटवर्ड आउटवर्ड यानी यहाँ से इस गोडाउन में से दूसरे गोडाउन में कितना गया 130 क्वांटिटी हो गया। सो दैट इज हाउ वी कैन सी वॉट आर द गुड्स कम्स इन एंड वॉट आर द गुड्स गोज आउट इन टर्म्स ऑफ योर परचेस सेल्स एंड इंटर गोडाउन ट्रांसफर। नाउ दिस इज अनदर इम्पोर्टेंट रिपोर्ट दैट इज स्टेटमेंट्स ऑफ इन्वेंट्री में स्टॉक क्वेरी। स्टॉक क्वेरी विल शो, हम लोगों ने लास्ट टाइम भी देखा था एक्चुअली स्टॉक क्वेरी का रिपोर्ट। सो हम लोग विल सी ऑन फॉर 75 जीएसएम ए4। सो यहाँ पे देखो कितना परचेस किया वो दिखेगा, यहाँ पे कितना सेल्स किया वो दिखेगा और यहाँ पे गोडाउन और बैच यानी कौन से गोडाउन में कितने कितने गुड्स है दैट विल बी सीन ओवर हियर। एंड टोटल गुड्स है 4990 अवेलेबल राइट नाउ, टोटल परचेस है 2000, टोटल सेल्स है 10। ओके और आपका ओपनिंग बैलेंस जो था दैट ऑल्सो विल बी सीन इन ईयर एक्चुअली। सो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं टोटल कितना है गुड्स अवेलेबल क्या दैट ऑल थिंग्स वी कैन चेक। नाउ यहाँ पे स्टॉक जनरल रजिस्टर, स्टॉक जनरल रजिस्टर यानी हम लोगों ने लिस्ट ऑफ स्टॉक जनरल वाउचर्स हम लोग रिपोर्ट देख सकते हैं एकदम स्टॉक जनरल का। सो यहाँ पे कंट्रोल जी करना, स्टॉक जनरल यानी गोडाउन इंटर गोडाउन ट्रांसफर का एंट्री कितना कितना यूज किया है तो हम लोग वो रिपोर्ट देखना है। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ स्टॉक जनरल, शो मोर, ओके सो वी हैव टू सी द स्टॉक जनरल वाउचर्स। सो यहाँ पे स्टॉक जनरल वाउचर्स देखेंगे तो यहाँ पे 100 जीएसएम 75 जीएसएम और यहाँ पे इसका रिपोर्ट्स हम लोग प्रिंट करके ले सकते हैं कि व्हाट आर द गुड्स ट्रांसफर। सो ये रिपोर्ट्स हम लोग को देखना है तो हम लोग सेम यहाँ से देख सकते हैं या हम लोग उसको यहाँ पे हम लोग डीएसएस में जाएंगे तो भी दिखेगा, डीएसएस स्टॉक जनरल में जाएंगे सो इट विल बी शो व्हाट काइंड ऑफ वाउचर्स वी पास। और ये रिपोर्ट आपको प्रिंट करना है तो आप क्या कर सकते हैं अल्ट पी करके करंट करके प्रिंट कर सकते हैं, उसको आपको प्रीव्यू देना है तो प्रीव्यू दे देना।
So it will show, let us zoom around. So the 100 GSM or once a goods country, and that will be saved. Okay, so this is how we can go for the all voucher entry regarding godown. So godown ke related reports important hai, that we can see through the reports. So reports that are the key factor ki kaun se godown mein kaun se goods aur kitne kitne quantity kaise kaise available hai. So that's it for today's lectures. Thank you very much.